Now, today we will discuss the topic subatomic particles of atom. So, इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे postulates of J.J. Thomson's atomic model. According to J.J. Thomson, an atom consists of positively charged sphere. Student, this is a sphere. This is a sphere according to J.J. Thomson. And according to J.J. Thomson, an atom consists of a positively charged sphere with electrons are embedded in it. These are the electrons, negatively charged particles. These are the electrons, and electrons are embedded inside the sphere. Inside the sphere, and sphere is made of positive charge. Sphere is made of positive charge. So according to J.J. Thomson, an atom consists of positively charged sphere with electrons embedded in it. These are the electrons, and this is a positive charge. This is the positive charge sphere. So an atom as a whole is electrically neutral, means total number of positive charges is equal to total number of electrons negative charge. So if the total number of positive and negative charges are equal, then atom is electrically neutral, because negative and positive charges are equal in magnitude and they are cancelled with each other, and the atom is as a whole is electrically neutral. So Thomson's atomic model is compared to the watermelon or plum pudding model, where he considered watermelon seeds as negatively charged particles. So according to J.J. Thomson assumed that this is like a watermelon. This is like a watermelon or plum, and these seeds of watermelon is just like a electrons, and red portion of watermelon, this is the red portion of watermelon as positive charge. This is a positive charge. Red portion of watermelon resembles positive charge, and electrons resembles seeds of watermelon. So this is also called plum pudding model or watermelon model of J.J. Thomson's atomic model. So next is cathode ray experiment, discovery of electrons. So William Crookes studied the conduction of electricity through gases at very low pressure. Student, Crookes ने क्या study किया था? Conduction of electricity through किसके अंदर? Gases के अंदर. कब? At very low pressure. So this is a glass tube. This is a glass tube. He took glass tube, and these are the ends, metal electrodes. These are the metal electrodes, and these metal electrodes are connected to the high potential source of electricity. For example, these electrodes, this is a negative pole and this is the positive pole. This is called cathode, and this electrode is called anode. So these are two metal electrodes. One is called cathode. Cathode is connected to negative terminal of source of electricity, battery. This is a high voltage generator, and this metal electrode is connected to positive pole of high voltage generator, and this is called anode. This is called cathode and this is called anode. Why it is called cathode? Because this metal electrode is connected to the negative terminal of voltage source, high voltage source, and this metal electrode is called anode. Why it is anode? Because this metal electrode is connected to positive terminal of high voltage generator. So this is a glass tube, and these are the metal electrodes, and these metal electrodes are connected to high voltage generator, and this is a side tube with stopcock. So student, usne kya kiya tha? Is tube se sara pressure kya kiya tha? Gas ka nikal liya tha, remove kar liya tha through this vacuum pump. This side tube is connected to the vacuum pump to reduce the pressure inside the glass tube, and this approximate pressure is 10⁻³ bar. Very very low pressure. So this is the air at very low pressure. When the air is at very low pressure, or gas inside the glass tube is at very
लो प्रेशर देन कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट, तो क्या होगा स्टूडेंट, इस गैस से क्या निकल जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, क्या निकलेंगे इलेक्ट्रॉन स्टडी, तो यहां पे हम क्या स्टडी कर रहे हैं, कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी व्हेन दिस चार्ज पार्टिकल्स मूव इनसाइड द गैस एट वेरी लो प्रेशर. सो विलियम क्रूक टुक ए डिस्चार्ज ट्यूब विच इज अ लॉन्ग ग्लास ट्यूब सील्ड एट बोथ हैंड्स. दिस इज अ ग्लास ट्यूब एंड दीज ग्लास ट्यूब्स आर सील्ड एट बोथ हैंड्स एंड फिटेड विद टू मेटल इलेक्ट्रोड्स. दीज आर मेटल इलेक्ट्रोड्स. इट हैज ए साइड ट्यूब. दिस वन इज द साइड ट्यूब. दिस वन इज द साइड ट्यूब विद ए स्टॉप कॉक विच इज कनेक्टेड टू ए वैक्यूम पंप. अकॉर्डिंग टू दिस कॉक हम प्रेशर को चेंज भी कर सकते हैं टू ए डिजायर्ड वैल्यू. सो दिस इज दिस साइड ट्यूब इज कनेक्टेड टू ए वैक्यूम पंप टू रिमूव द प्रेशर इन साइड द गैस. सो वेन हाई वोल्टेज अबाउट 10,000 वोल्ट्स, यहां से स्टूडेंट हम दिस इज द हाई वोल्टेज जनरेटर. हाई वोल्टेज जनरेटर की अबाउट कितनी वोल्टेज है, अबाउट 10,000 वोल्ट. अबाउट 10,000 वोल्ट. सो व्हेन हाई वोल्टेज ऑफ अबाउट 10,000 वोल्ट इज अप्लाइड बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स, ये कैथोड है नेगेटिव एंड दिस इज ए पॉजिटिव. एनोड और कैथोड को जब हमने 10,000 वोल्टेज अप्लाई की तो उसने क्या ऑब्जर्व किया, व्हेन द गैस प्रेशर इनसाइड इज 1 एटमोस्फियर. मीन्स जब नॉर्मल प्रेशर है गैस का, इस गैस का ग्लास ट्यूब के अंदर जब नॉर्मल प्रेशर था, नो करंट फ्लोस बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स, तो कोई भी करंट फ्लो नहीं कर रहा था. इट मीन्स बिकॉज गैस इज अ इंसुलेटर, गैस इज ए इंसुलेटर और इंसुलेटर्स में करंट फ्लो नहीं करता है. सो व्हेन द गैस प्रेशर इन साइड वन एटमोस्फियर नॉर्मल प्रेशर पे, तो कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स. So when the pressure is reduced to 10 millimeter of mercury, अब students ने क्या किया, 1 atmosphere से इतना कम pressure कर दिया, कितना कम कर दिया, 10 millimeter of mercury, बहुत ज्यादा कम pressure कर दिया inside the glass tube. Then he observed that current starts flowing between the electrodes. तो उसने क्या ऑब्जर्व किया, करंट फ्लो स्टार्ट हो गया. क्या फ्लो होना स्टार्ट हो गया, करंट फ्लो होना स्टार्ट हो गया. उसको कैसे पता चला कि करंट फ्लो हो रहा है, उसने देखा कलर, जो ये गैस का कलर था वो क्या हो रहा था, चेंज हो रहा था. वो क्या हो गया, चेंज हो गया. और कलर स्टूडेंट डिपेंड करेगा आपका, आपने कौन सी गैस ली हुई है इस ट्यूब के अंदर, आपने कौन सी गैस ली हुई है. आप देखते हो नियोन बल्ब देखते हो तो वो क्या ग्लो करते हैं रेड कलर येलो कलर के, तो वो डिपेंड करता है, रेड और येलो कलर डिपेंड करता है कि उस ट्यूब के अंदर उस बल्ब के अंदर कौन सी हमने गैस ली हुई है. सो व्हेन द प्रेशर इन साइड द ट्यूब इज रिड्यूस टू, कितना रिड्यूस कर दिया उसने, 10 मिलीमीटर ऑफ मर्करी. देन ही ऑब्जर्व दैट करंट स्टार्ट्स फ्लोइंग बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स, उसने देखा कि इस कैथोड और एनोड के बीच में क्या स्टार्ट हो गया, करंट. और कैसे पता चला उसको करंट स्टार्ट हो गया, बिकॉज जैसे उसने 10,000 वोल्टेज अप्लाई की, 10,000 वोल्ट अप्लाई की और उसने गैस प्रेशर इन साइड द ट्यूब रिड्यूस कर दिया, कितना रिड्यूस कर दिया, 10 मिलीमीटर ऑफ मर्करी. देन कलर इनसाइड द ग्लास ट्यूब चेंजेस, तो कलर प्रोड्यूस होने के कारण उसको पता चल गया कि इस ट्यूब के अंदर कोई ना कोई स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स फ्लो कर रहे हैं. देन दिस शोज दैट सम इनविजिबल रेज आर एमिटेड फ्रॉम द कैथोड, तो उसने ये ऑब्जर्व किया कि कुछ ना कुछ इस कैथोड से कुछ इनविजिबल रेज एमिट हो रही हैं. क्या हो रही हैं, इनविजिबल रेज एमिट हो रही हैं विच पास थ्रू द होल्स ऑफ द एनोड, जो इस एनोड से पास होके इस ग्लास ट्यूब के एंड के साथ टकरा रही हैं और उसको वो कलर नजर आ रहा है. तो दिस शोज दैट सम इनविजिबल रेज आर एमिटेड फ्रॉम द कैथोड विच पास थ्रू द होल्स ऑफ द एनोड एंड स्ट्राइक द वॉल एंड दीज रेज, उसको उसने उस रेज का नाम क्या रख दिया, कैथोड रेज. वाई दीज आर कॉल्ड कैथोड रेज, बिकॉज दीज रेज आर ओरिजिनेटेड और एमिटेड फ्रॉम कैथोड. सो दैट्स वाई दीज रेज टर्म्ड कैथोड रेज. सो उसके बाद हमने स्टडी करना है प्रॉपर्टीज ऑफ कैथोड रेज. दे प्रोड्यूस ए शार्प शेडो ऑफ द सॉलिड ऑब्जेक्ट प्लेस्ड इन देयर पाथ. स्टूडेंट उसने एक यहां पे ग्लास ट्यूब के अंदर एक कोई ऑब्जेक्ट रख दिया,
तो उसने क्या ऑब्जर्व किया, उस ऑब्जेक्ट का एज इट इज एज एक शेडो प्रोड्यूस हो गई। अब स्टूडेंट किसी बॉडी किसी ऑब्जेक्ट की शेडो तभी प्रोड्यूस होती है जब कोई यहां पे जो रेज आ रही हैं वो क्या हो स्ट्रेट लाइन में हो, वो क्या हो स्ट्रेट लाइन में। तो ये क्या शो हो गया, इस प्रॉपर्टी से ये शो हो गया कि जो कैथोड रेज ट्रेवल कर रही हैं इस ट्यूब के अंदर वो कैसे ट्रेवल कर रही हैं स्ट्रेट लाइन में, कैसे ट्रेवल कर रही हैं स्ट्रेट लाइन में, बिकॉज दिस ऑब्जेक्ट कास्ट शार्प शेडो। तो इसका मतलब है कि कैथोड रेज ट्रेवल इन ए स्ट्रेट लाइन इन साइड द ग्लास ट्यूब। सो सेकेंड प्रॉपर्टी, इफ ए लाइट पैडल व्हील माउंटेड ऑन एन एक्सल। अब उसने यहां पे स्टूडेंट क्या रख दिया, एक लाइट पैडल पैडल व्हील रख दिया। तो जैसे उसने लाइट पैडल व्हील रखा द व्हील बिगिंस टू रोटेट, तो ये व्हील क्या करना शुरू कर गया, रोटेट होना शुरू हो गया। तो इसका मतलब ये जो स्ट्रीम ऑफ पार्टिकल्स हैं, ये जो कैथोड रेज हैं, इनका कोई ना कोई मास भी होगा, मास होगा, वेलोसिटी होगी, उनकी कोई ना कोई काइनेटिक एनर्जी होगी, तभी तो ये पैडल व्हील रोटेट करना शुरू कर गया। तो इसका मतलब दीज कैथोड रेज आर मटेरियल पार्टिकल्स, दीज कैथोड रेज आर मटेरियल पार्टिकल्स, बिकॉज इन कैथोड रेज ने जो हमने ये पैडल व्हील इसके रस्ते में रखा है ग्लास ट्यूब के अंदर वो क्या करना शुरू कर गया, रोटेट करना शुरू कर गया। इट मीन दीज कैथोड रेज हैव सम मास, हैव एनर्जी। सो ये कौन सी प्रॉपर्टी, क्या प्रॉपर्टी प्रूव होगी, कैथोड रेज आर मेड अप ऑफ मटेरियल पार्टिकल्स। सो कैथोड रेज आर मेड अप ऑफ मटेरियल पार्टिकल्स बिकॉज दीज कैथोड रेज रोटेट दिस लाइट पैडल व्हील इनसाइड द ग्लास ट्यूब। इट मीन दीज कैथोड रेज हैव मास एज वेल एज काइनेटिक एनर्जी। सो थर्ड प्रॉपर्टी, व्हेन इलेक्ट्रिक फील्ड इज अप्लाइड ऑन द कैथोड रेज। स्टूडेंट अब यहां पे हमने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की है, वो था हाई वोल्टेज जनरेटर, यहां पे हमने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की है। दिस इज द नेगेटिव एंड दिस इज द पॉजिटिव पोल ऑफ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ही ऑब्जर्व दैट जो ये कैथोड रेज इन साइड द ग्लास ट्यूब थी, दीज कैथोड रेज आर डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स द पॉजिटिव साइड ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड, पॉजिटिव साइड ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इस एक्सपेरिमेंट से उसको ये कंफर्म हो गया कि ये जो चार्ज पार्टिकल्स हैं इनकी जो नेचर है वो कौन सी है, नेगेटिव चार्ज। कौन सी है, नेगेटिव चार्ज, बिकॉज चार्जेस आर अनलाइक चार्जेस आर अट्रैक्ट टू ईच अदर। अब जब उसने देखा कि ये रेस सीधी ट्रेवल कर रही थी, लेकिन जैसे ही उसने एक एक्सटर्नल, दिस इज द एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, जैसे उसने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की, दीज रेज आर डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स पॉजिटिव पोल ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। इसका मतलब ये जो स्ट्रीम ऑफ कैथोड रेज थी, स्ट्रीम ऑफ चार्ज पार्टिकल से, इनकी नेचर क्या है, नेगेटिव चार्ज। इनकी नेचर क्या है, नेगेटिव चार्ज, बिकॉज नेगेटिव चार्जेस आर अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द पॉजिटिव साइड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। सो थर्ड प्रॉपर्टी क्या प्रूव होगी, व्हेन इलेक्ट्रिक फील्ड इज अप्लाइड ऑन द कैथोड रेज दे आर डिफ्लेक्टेड टुवर्ड द पॉजिटिव प्लेट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। दिस शोज दैट कैथोड रेज कैरी नेगेटिव चार्ज। सो कैथोड रेज आर डिफ्लेक्टेड बोथ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स एंड दिस शोज दैट एंड बोथ ऑफ द एक्सपेरिमेंट्स shows that cathode rays carry negative charge because these rays are deflected both electric and magnetic fields, electric and magnetic fields. So fourth property, when cathode rays strike a metal foil, अब स्टूडेंट हमने कोई ग्लास ट्यूब के अंदर क्या रख दिया, ग्लास ट्यूब के अंदर कोई ना कोई पत्ती, कोई ना कोई फॉइल रख दिया यहां पर। अब फॉइल रखा, जो ये कैथोड रेज आ रही थी, जैसे ही इस ये कैथोड रेज इस फॉइल के ऊपर इन्होंने फॉल की, तो ये क्या हो गई, हीट हो गई। ये क्या हो गई, हीट हो गई। इट मीन दीज कैथोड रेज हैव सम एनर्जी एंड व्हेन दीज कैथोड रेज स्ट्राइक ए मेटल फॉइल, तो वो वाली सारी की एनर्जी, सारी की सारी एनर्जी किसको मिल गई, मेटल फॉइल को। मेटल फॉइल क्या हो गया, हीट अप हो गया, इट बिकम्स हॉट। सो दिस इंडिकेट्स दैट कैथोड रे प्रोड्यूस हीटिंग इफेक्ट, कैथोड रेज प्रोड्यूस हीटिंग इफेक्ट बिकॉज कैथोड रेज हैव मास, हैव काइनेटिक एनर्जी। एंड फिफ्थ प्रॉपर्टी, कैथोड रेज प्रोड्यूस ग्रीन फ्लोरेसेंस ऑन द ग्लास वॉल्स ऑफ द डिस्चार्ज ट्यूब एज वेल एज ऑन अदर फ्लोरेसेंट सब्सटेंसेस सच एज जिंक सल्फाइड। अब स्टूडेंट ये जो आपकी कैथोड रे ट्यूब थी, ये जो ग्लास ट्यूब थी, यहां पे उसने, विलियम क्रुक ने यहां पे जो मटेरियल लगाया हुआ था वो किसका था, जिंक सल्फाइड का, किसका था, जिंक सल्फाइड का। अब जिंक सल्फाइड फ्लोरेसेंट मटेरियल है, कौन सा मटेरियल है, फ्लोरेसेंट मटेरियल है। फ्लोरेसेंट मटेरियल का मतलब क्या है कि जब उस मटेरियल के ऊपर कोई भी ऑब्जेक्ट स्ट्राइक करेगा देन वहां से वो मटेरियल क्या करेगा, ग्लो करेगा, क्या करेगा, ग्लो करेगा। तो ये जो वॉल थी,
एंड ऑफ द वॉल, विलियम क्रूक ने इस एंड ऑफ द वॉल को किसके साथ कवर किया हुआ था, फ्लोरेसेंट मटेरियल, और यहां पे उसने फ्लोरेसेंट मटेरियल कौन सा लिया था, जिंक सल्फाइड, और जब कैथोड रेज इस जिंक सल्फाइड पोर्शन ऑफ द ट्यूब पे स्ट्राइक की तो यहां पे क्या हुआ, ग्लो हुआ, क्या हुआ, ग्लो हुआ, ग्लो प्रोड्यूस हुआ, तो इट मींस कैथोड रेज प्रोड्यूस ग्रीन फ्लोरेसेंस ऑन द ग्लास वॉल्स ऑफ डिस्चार्ज ट्यूब एज वेल एज ऑन अदर फ्लोरेसेंट सब्सटेंसेस सच एज जिंक सल्फाइड। तो इसका क्या मतलब हुआ, कैथोड रेज कैरी मास एंड एनर्जी बिकॉज दे प्रोड्यूस फ्लोरेसेंस। सो कैथोड रेज पोजेस पेनिट्रेटिंग इफेक्ट, दैट इज दे कैन इजिली पास थ्रू थिन फॉइल्स ऑफ मेटल्स। अब उसने क्या किया, ग्लास ट्यूब के अंदर कोई मेटल का पीस ले लिया, थिन मेटल का पीस ले लिया, तो ये कैथोड रे, कैथोड रेज उस मेटल के पीस से भी क्या कर गई, पास कर गई। तो इसका क्या मतलब हुआ कि कैथोड रेज पोजेस पेनिट्रेटिंग इफेक्ट बिकॉज कैथोड रेज क्या कर गई, पेनिट्रेट कर गई, क्या कर गई, इजिली पेनिट्रेट कर गई उस मटेरियल से। सो कैथोड रेज पोजेस पेनिट्रेटिंग इफेक्ट बिकॉज दे कैन इजिली पास थ्रू थिन फॉइल्स ऑफ मेटल्स एंड ऑल्सो दे प्रोड्यूस एक्स रेज वेन दे स्ट्राइक ए मेटेलिक टारगेट सच एज प्लेटिनम और पैलेडियम। अब स्टूडेंट उसने ग्लास ट्यूब के अंदर क्या रखा, एक मेटल ले लिया, फॉर एग्जाम्पल कौन सा, प्लेटिनम, प्लेटिनम ले लिया। जैसे ही कैथोड रेज इस प्लेटिनम के ऊपर स्ट्राइक की तो यहां से क्या निकली, एक्स रेज, क्या निकली, एक्स रेज। सो कैथोड रेज प्रोड्यूस एक्स रेज, कैथोड रेज प्रोड्यूस एक्स रेज व्हेन दे स्ट्राइक ए मेटालिक टारगेट सच एज, कौन सा रखा मेटालिक टारगेट, प्लेटिनम, पैलेडियम एटसेट्रा। स्टूडेंट आपको याद भी रखना है, जब कैथोड रेज और स्ट्रीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स किसी ऐसे मेटल के ऊपर फॉल करेंगी जिस मेटल का एटॉमिक नंबर बहुत ज्यादा है, एटॉमिक वेट बहुत ज्यादा है, तो उस एटॉमिक, सो उस मेटल से क्या निकलेंगी, एक्स रेज, क्या निकलेंगी, एक्स रेज। सो फॉर एग्जांपल दिस इज द मेटल ऑफ हाई एटॉमिक नंबर, फॉर एग्जांपल प्लेटिनम और पैलेडियम। सो व्हेन द इलेक्ट्रॉन्स और कैथोड रेज स्ट्राइक ओवर दिस मेटल सरफेस, तो स्टूडेंट इस मेटल सरफेस से क्या निकलेगा, एक्स रेज, क्या निकलेगा, एक्स रेज। सो कैथोड रेज प्रोड्यूस एक्स रेज व्हेन दे स्ट्राइक ए मेटालिक टारगेट। सो नेक्स्ट, कैथोड रेज ट्रेवल विद वेलोसिटी अप टू 1/10 ऑफ वेलोसिटी ऑफ लाइट। इट मींस जो कैथोड रेज की वेलोसिटी थी स्टूडेंट वो बहुत ज्यादा थी, क्योंकि सबसे ज्यादा स्पीड किसकी है, लाइट की है, लाइट की स्पीड है 3×10⁸ मीटर पर सेकेंड। सो 1/10 मीन्स का 1/10 कर दो तो क्या आ जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली 3×10⁷ मीटर पर सेकेंड। इट मीन्स कैथोड रेज ट्रेवल विद वेरी हाई वेलोसिटी 3×10⁷ मीटर पर सेकेंड एंड लेटर, उसके बाद ये जो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स आए थे, कैथोड रेज आए थे, उसका नाम उन्होंने क्या रख दिया, इलेक्ट्रॉन्स, क्या नाम रख दिया, इलेक्ट्रॉन्स। सो लेटर दीज नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स कॉन्स्टिट्यूटिंग द कैथोड रेज कॉल्ड इलेक्ट्रॉन्स, कॉल्ड इलेक्ट्रॉन्स। सो कैथोड रेज, अब क्या आ गई स्टूडेंट, कैथोड रेज इलेक्ट्रॉन्स, कैथोड रेज क्या आ गई, इलेक्ट्रॉन्स। सो अब आ गया स्पेसिफिक चार्ज। स्टूडेंट ये एक नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में भी आ जाता है, स्पेसिफिक चार्ज इज द रेशियो ऑफ चार्ज टू मास, इज द रेशियो ऑफ चार्ज टू मास। फॉर डिटर्मिनेशन ऑफ रेशियो ऑफ चार्ज टू मास, दिस इज चार्ज ओवर मास, ई ओवर एम, ई सिंबल सिंबल है चार्ज का और एम सिंबल है मास का। सो चार्ज टू मास रेशियो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ये किसने बताया था हमें, जे थॉमसन ने, किसने बताया था, जे थॉमसन ने। ही यूज डिफरेंट डिस्चार्ज ट्यूब्स, उसने काफी टाइप्स की डिस्चार्ज ट्यूब ली, फिटेड विद इलेक्ट्रोड्स ऑफ डिफरेंट मेटल्स, जो इलेक्ट्रोड थे डिस्चार्ज ट्यूब में वो भी उसने क्या किए, डिफरेंट डिफरेंट चूज किए। तो उसने देखा हर बार जो चार्ज टू मास रेशो आ रही है वो क्या आ रही है, सेम आ रही है, वो क्या आ रही है, सेम आ रही है। ही प्लेस डिफरेंट गैसेज इन द ट्यूब, ट्यूब के अंदर उसने कभी कोई गैस ले ली, कभी कोई गैस ले ली, हर एक्सपेरिमेंट के बाद उसने क्या ऑब्जर्व किया, डिफरेंट गैसेज लेने के बाद उसने ऑब्जर्व किया जो चार्ज टू मास रेशो आ रही है इलेक्ट्रॉन मतलब कैथोड रेस की, वो ऑलवेज सेम आ रही है, और कितनी आ रही है, 1.76 10^8 कूलम्स पर ग्राम,
और 1.76 × 10⁻¹⁰ कूलम्स पर किलोग्राम। कूलम इज द यूनिट ऑफ चार्ज एंड ग्राम और किलोग्राम इज द यूनिट ऑफ मास। सो ये स्टूडेंट आपने याद भी रखनी है, स्पेसिफिक चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये ऑलवेज क्या आएगा, सेम आएगा, क्या आएगा, सेम आएगा। एंड इलेक्ट्रॉन इज दैट फंडामेंटल पार्टिकल विच कैरीज वन यूनिट नेगेटिव चार्ज। अब स्टूडेंट इलेक्ट्रॉन का चार्ज आपने कितना याद करना है, 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम। एंड मास नियरली इक्वल टू 9.1 × 10⁻³⁻³ किलोग्राम। एंड दैट इज मास ऑफ इलेक्ट्रॉन अप्रॉक्सीमेट इज इक्वल टू 1/1837 टाइम्स द मास ऑफ हाइड्रोजन एटम। मतलब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज अप्रॉक्सीमेटली 1/1837 मास ऑफ हाइड्रोजन एटम। एंड दिस इज इक्वल टू 9.1 × 10⁻³⁻³ किलोग्राम। स्टूडेंट अगर आप E/m रेशियो देखोगे, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज है 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज 9.1 × 10⁻³⁹ किलोग्राम। तो स्टूडेंट ये आपका आंसर आ जाएगा 1.76 × 10⁻¹⁰ कूलम्स पर किलोग्राम, जो ये वाला है। ठीक है स्टूडेंट, सो इस स्लाइड में आपने क्या याद करना है, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन 9.1 × 10⁻³⁹ किलोग्राम और स्पेसिफिक चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन 1.76 × 10⁻¹⁰ कूलम्स पर किलोग्राम। और ये स्पेसिफिक चार्ज फॉर कैथोड रेज और इलेक्ट्रॉन्स ऑलवेज क्या रहेगा, सेम, चाहे आप गैसेस की नेचर चेंज करते रहो ग्लास ट्यूब के अंदर, चाहे आप इलेक्ट्रोड्स की नेचर करते रहो ग्लास ट्यूब के अंदर। ठीक है स्टूडेंट, मतलब जो ये स्पेसिफिक चार्ज है, चार्ज टू मास रेशियो है, ये मेटल की नेचर के ऊपर भी डिपेंड नहीं कर रहा और जो गैस हम ट्यूब के अंदर ले रहे हैं उसके ऊपर भी डिपेंड नहीं कर रहा, ये ऑलवेज क्या आएगा, सेम, इसको यूनिवर्सल कांस्टेंट भी बोलते हैं। ठीक है स्टूडेंट, सो नेक्स्ट आ गया रदरफोर्ड अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट। स्टूडेंट हम ये नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। थैंक्स।